अगर आप बंदरों से परेशान हैं तो इस प्रकार तार लगाया जा सकता है। इस कांटे के तार को देखते ही बंदर भाग जाते हैं। कुर्सी रोड पे अहमद भाई से आप संपर्क कर सकते हैं। वो इतने करीने से तार लगा देंगे कि बंदर आपके घर के 4 घर और भी नहीं आएंगे। ये देखिए, इस प्रकार तार का बंडल आप ला सकते हैं। ये 1200 से 1500 में मिल जाएगा। और ये अहमद भाई सामने, इनको आप देख भी सकते हैं। ये तार लपेटने का काम बड़े करीने से कर रहे हैं। लखनऊ शहर में कुर्सी रोड पे रहते हैं। आप संपर्क कर लें या खुद भी कर सकते हो तो कर सकते हैं। आप देख सकते हैं, इतने करीने से तार लगा हुआ है कि बंदर इन टंकियों के पास किसी भी हाल में नहीं आएंगे। तार लगाना सबसे सरल, फास्ट और आसान काम है, जो बंदरों से पूरी तरह सुरक्षा देगा। बंदरों से टंकियों की सुरक्षा का सबसे सरल, सबसे प्रभावी इंतज़ाम, झटपट लग जाए, पूरा काम बन जाए।